This is also nice to go to the every house with all of these birds, because you see the people who are stuck in their houses, they cannot go out, and I really hope that this amount of bread would be enough. There are 10 people in this house. You can see very clearly the water level on this house. How far it was up? Nobody would even imagine that this is a house and people were living here. तेरी फोटो दिखाऊं, मैंने फोटो खींची थी। हाँ हमें ऐसे झूठ बोल के खाने की आदत ना है। और एक दे दो भैया। और एक आपको दे। और एक दे दो भैया। और एक दे दो उधर। वो ले ले। मरद जो ले ले। मरद जी। और नहीं आने से करें। मरद जी आपको दे दो। हमारे डॉग किस ले ले। नहीं किसी बच्चे को नहीं। जोड़ के दिया जाना ना घर में जितने लोग। तो इससे तो हमारे घर में देखो एक और दे दो, इनकी लड़की है। अरे जी एक और दो, इनको दो लड़की हैं। एक और दे दो। तो उधर से लाओ ना, पहले लाइन में। आपने मना कर दिया। मना करो, पहले बताओ।